जा रहे हैं रोब्लॉक्स के अंदर ड्राइव वर्ल्ड। तो इसका वो मतलब नहीं है कि आप वर्ल्ड चलाओगे, आप गाड़ी चलाओगे। सो यहाँ पे आप बहुत सारी गाड़ियों का ऑप्शन मिल जाता है। लाइक पहला है ब्लिप GTI एंड सेकंड मुझे ज़्यादा इंटरेस्टिंग एंड ज़्यादा अच्छी लग रही है जिसका नाम है रोडस्टर एंड ये काफ़ी अच्छी भी है। एंड तीसरी बात यह टिगर। सो मैं सिलेक्ट करूँगा बीच वाले एंड सिलेक्ट कलर ब्लैक कलर। वेल वाइट कलर इस पर ज़्यादा सूट कर रहा है। कंटिन्यू एंड ये रही हमारी गाड़ी। ओके स्पोर्ट कौन सा लूँ, डबल ट्रिपल। वेल स्पोर्ट क्रैंक एग्जॉस्ट ये वाला ज़्यादा सही रहेगा। स्वैप कस्टमाइज ड्राइव। तो यहाँ पे आप लोगों को कैश में सारा कुछ जमा करना है। ड्राइव ड्रिफ्ट एंड जंप अराउंड द मैप, compete in race, complete mission and daily goals। ओके सो ये रही हमारी गाड़ी। चलाने में तो बहुत रियल दिखती है। ये हम चाइना में क्यों आ रखे हैं आई डोंट नो। वैसे इस गेम में काफ़ी सारे लोग हैं एंड काफ़ी सारे लोग इसमें अमीर हैं। वेल मैं गरीब हूँ। ड्राइव और कैश, ऊपर कैश मिल रहा है। नाइस, थोड़ी और स्पीड, थोड़ा बूस्ट एंड थोड़ी और ड्राइविंग। सो अभी तक मैंने ड्राइव किया 300 पता नहीं कितना है, लेकिन इतने पैसे भी मिल रहे हैं जितना मैं ड्राइव कर रहा हूँ। अभी मेरे पास ऑलरेडी कैश पड़ा हुआ है 10,000। इंटरमिशन ओके 669 मिनट का फील्ड है। मतलब कि मतलब टॉप पे मैंने चलाया है। अगर मैं इसे मैनुअल पे करूँ मुझे M दबाना पड़ेगा हर टाइम। ओके सो मैनुअल मेरी गाड़ी स्टक हो गई है। लेकिन स्टक कैसी हुई और मैं अभी तक बातें नहीं कर रहा था क्योंकि मैं अपनी गाड़ी ड्राइवर और ये गाड़ी में बैठा कैसे है। हाँ सो गो ये क्या है आई डोंट नो। ये सर्किट रेस है आई थिंक सो। कार ये काफ़ी सारे लोग रेसेस लगाते हैं। सो लेट्स गो रेस लगाते हैं। ओ ऑटोमेटिक पे चलती है। ये कैसी रेस है, बहुत ही अजीब रेस है। इतनी अजीब रेस है एंड ऊपर से मेरे पास कार भी बहुत घटिया कार पड़ी हुई है। तो अगर आपको इस तरह और वीडियो चाहिए तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड चलाते हैं अपनी गाड़ी एकदम फुल हाई स्पीड में। ओके काफ़ी फास्ट लोग हैं लेकिन यहाँ पे रोड खराब है इसलिए गाड़ी सही से चल नहीं पा रही। अभी जो मेरी पोजीशन है वो है 6th प्लेस। नाइस, अभी स्टार्टिंग में हूँ तब भी 6th प्लेस है। सो लाइक दैट और कमेंट में बताना आपकी फेवरेट गाड़ी कौन सी है ताकि मैं भी देख सकूँ कि आप लोग की फेवरेट गाड़ी कौन कौन सी है। एंड अभी मैं इस बंदे से भी आगे हूँ लेकिन इसकी स्पीड मैंने जैसे स्टार्टिंग में बताया था इसकी स्पीड बहुत है एंड मेरे पीछे अभी एक बंदा है। जितना हो सके मैं इतनी ड्रिफ्ट लगा रहा हूँ। लेट्स गो। मेरी पोजीशन बार बार नीचे हो रही है एंड लेट्स गो लेट्स गो लेट्स गो।
पास अभी 12,000 कैश पड़ा हुआ है एंड ये हमारा लास्ट लैप है, उसके बाद रेस एंड हो जाएगी। एंड मेरे पीछे जो भी है वो पता नहीं इतना स्लो क्यों है, आई डोंट नो। और अगर आप लोगों ने भी ये गेम खेली है तो एक ही रिक्वेस्ट है, ओके सो फर्स्ट में जो था उसने 1 मिनट 15 सेकंड में रेस खत्म किया क्योंकि उसके पास पड़ी थी पोर्शा। सेकंड में जो था उसने एक मतलब 5 सेकंड का फ़र्क होता है एंड मैंने की है 1 मिनट 50 सेकंड। सो मैंने कैसे रेस के लिए कमेंट में बताना। अभी मानते हैं थोड़ी ड्रिफ्ट्स। ओके मुझसे नहीं मारी जा रही एंड खेलते हैं थोड़ी और रेसेस। ये क्या गया। सो यहाँ पे हमारी दूसरी रेस भी स्टार्ट हो चुकी है जो कि 1 लैप की है एंड मैं 5th पोजीशन में हूँ, आई डोंट नो क्यों। ओके 6th पोजीशन, लेकिन मैं उस बंदे से आगे। यस लेट्स गो 5th पोजीशन। लेट्स गो अभी मेरी चल रही है, मुझे लगा मेरी 4th पोजीशन होने वाली है। लेट्स गो। ये काफी सारे फास्ट गाड़ियाँ चलाते हैं, वो लोग ये नहीं देखते कि गाड़ी छोटी है या बड़ी, सिर्फ रेस लगाते हैं। और मैं गाड़ियों को देखता हूँ कि कौन सी गाड़ी अच्छी बड़ी है। इसको 5th पोजीशन। ओके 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 ये काफ़ी लंबी रेस मुझे दिखती है एंड इसके पैसे भी मुझे दिखते काफ़ी ज़्यादा मिलने वाले हैं, लेकिन यहाँ पे मेरी तेजियाँ हो चुकी हैं। एंड लेट्स गो वापस। मेरा प्लेस मुझे लग दे रहा है 5th प्लेस, लाइक फॉर 5th प्लेस। इसको 5 नंबर पसंद है। मैंने एक और तरीका ढूंढा है ब्रेक लगाने के लिए। वेल वो तरीका सारों को यूज़ करना चाहिए, लेकिन मैं आ चुका हूँ 6th प्लेस में एंड आई गॉट 1000। अच्छी बात है। एंड अभी चलते हैं बस मिशन क्लेम। लेट्स गो। 10,000 28,000 मेरे पास हो चुके हैं। प्राइस में हमें मिलने वाला है 30 मिनट प्लेइंग के बाद। सो लेट्स गो गाइस। अभी हम करेंगे, हमें और 8 रेसेस खेलने हैं और ये क्वेस्ट हमें पूरे करने हैं। सो अभी मैं चलता हूँ और देखता हूँ यहाँ पे और क्या। सो गाइस यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे अभी बहुत सारे रेसेस हो चुकी हैं एंड ये भी आ चुके हैं, रेस खत्म हो चुके हैं। सो हमने काफ़ी सारे रेस खेले हैं और काफ़ी सारे मिशन कंप्लीट किए हैं। सो अगर आपको इसका पार्ट 2 चाहिए तो वीडियो को लाइक कर, चैनल को सब्सक्राइब कर दो इस तरह और इसी वीडियोज़ के लिए। मैंने आपको इसके ज़्यादा रेसेस दिखाई नहीं है ऑफ कोर्स, एंड मैंने आपको एक लास्ट एक चीज़ दिखानी है। लास्ट तो नहीं होगा, लेकिन इसके पहले मुझे यहाँ पे रेस सेलेक्ट करनी है। वेल क्रॉस कंट्री सेलेक्ट कर दिए। सो ये मेरी लास्ट रेस रहने वाली है, तो जब ये स्टार्ट होगी है स्टार्ट का, इसका मतलब क्या है आई डोंट नो। जब ये रेस स्टार्ट हो जाएगा तो आपको सेलेक्ट। तो गाइस यहाँ पे हमारी रेस स्टार्ट हो चुकी है एंड मेरी पोजीशन हर टाइम की तरह 7th पोजीशन, 7 नहीं सॉरी 9। एक तो मैं गलत हो जाता हूँ। एंड क्रॉस कंट्री में मैं पिछली बार आया था 3rd, इस बार पता नहीं इतना लूज क्यों मैं। एंड इतनी जल्दी यहाँ पे पहुँच भी गया। पिछली बार तो यहाँ पे पहुँचने में 10 घंटे लगे थे एंड अभी पता नहीं इतनी जल्दी पहुँच गए हैं। एंड हर बार की तरह 7th पोजीशन मेरे हाथों में। एंड यहाँ पे रेस एंड होने वाली है बहुत जल्द। पहले सबसे छोटी रेस इसे आप लोग कह सकते हो नहीं है क्योंकि ये बहुत बड़ी है। सो गाइस अगर आपको माइनक्राफ्ट की वीडियो चाहिए और अयान के साथ चाहिए तो उसके लिए आप लोगों को 100 सब्सक्राइबर करने होंगे, या तो उससे पहले आ जाएंगे या तो उसके बाद। सो कर देना भाई प्लीज़, 100 सब्सक्राइबर ही तो मांग रहा हूँ, प्लीज़ कर देना, 100 का गोल कर देना। एंड अभी चलते हैं एंड रेस यहाँ पे थोड़ी देर तक ख़त्म होने वाली है एंड ये लास्ट चेक पॉइंट है, उसके बाद खत्म। सो गाइस
अगर आपको इसके और वीडियोस चाहिए तो लाइक गोल कह रहा हूँ 6 का लाइक और जल्दी से कंप्लीट करो एंड पिछली बार से काफ़ी जल्दी कंप्लीट कर लिया नाइस ओके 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 क्लोज सो गाइस आज की वीडियो के लिए मिलता है आपसे अगली वीडियो में तो स्टे हैंड एंड बाय बाय